15 दिन से आई हैड अ वेरी बैड कॉफ। आई फाउंड दिस नेचुरल सोल्यूशन जिससे मुझे काफी हेल्प हुई। इसके लिए हमें चाहिए एक फुल ऑरेंज को ऊपर से कट कर लें इस तरीके से। इसके सेंटर में हल्का सा एक होल बनाना है और सेंटर के पल्प को निकाल लें। इस ऑरेंज को हम रखेंगे गैस पे। इसमें डालना है थोड़ा सा नमक, हल्दी, काली मिर्च, थोड़ा सा सिनेमन पाउडर। कवर करके इसे कुक करना है जब तक इसका जूस बॉईल होने लगे। इस ऑरेंज को हल्का सा ठंडा कर लेंगे और इसमें डालना है थोड़ा सा हनी। हर 2-3 घंटे में 1 चम्मच इसका जूस लें। ये एक्चुअली काम करता है, ट्राई करें एंड एंजॉय।